तो भाई आज की इस वीडियो में हम जिस बाइक के बारे में बात करूंगा 80% लड़कों का ये बाइक सपनों का रानी होता है। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इस चैनल में आपको बाइक से रिलेटेड अपडेट फास्ट देखने को मिलेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये बाइक होता है रॉयल एनफील्ड GT 650। नंबर 1 पोजीशन में इस बाइक का इंजन कैपेसिटी 648 सेगमेंट का इंजन कैपेसिटी है। नंबर 2 पोजीशन में आता है माइलेज 25 किमी/लीटर का माइलेज है। नंबर 3 पोजीशन में आता है ट्रांसमिशन स्पीड। इस बाइक का ट्रांसमिशन स्पीड होता है 6। नंबर 4 पोजीशन की बात करते हैं, इस बाइक का टॉप स्पीड 161 किमी/आवर का टॉप स्पीड है। और नंबर 5 पोजीशन में इस बाइक का प्राइस 3,73,070 रुपीज में आपको देखने को मिलेगा। तो भाई वीडियो अगर अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर कर देना।